हेलो एवरीवन, वेलकम टू दी सत्या सक्सेस पॉइंट। आज मैं इस वीडियो में बात करने वाली हूँ असम राइफल्स क्लर्क टाइपिंग टेस्ट के बारे में। जब आप लोग फिजिकल पास कर लेंगे तब आप लोग का टाइपिंग होगा। तो क्या टाइपिंग डेट सेम डे होगा या फिर नेक्स्ट डे? और टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड आप सभी का और भी डाउट क्लियर करने वाली हूँ। क्या टाइपिंग टेस्ट में बैक स्पेस अलाउ है? और आपको टाइपिंग क्वालिफाई करने के लिए कितना का स्पीड एंड एक्यूरेसी चाहिए, क्योंकि नोटिफिकेशन में आपका एक्यूरेसी मेंशन नहीं करा हुआ है, ओनली स्पीड दिया हुआ है। सो इंग्लिश में टाइपिंग करेंगे तो आपको 35 वर्ड पर मिनट करना होगा। यदि आप हिंदी में टाइपिंग करेंगे तो 30 वर्ड पर मिनट करना होगा, यानी कि आप इनमें से किसी भी एक में टाइपिंग कर सकते हैं। बहुत से कैंडिडेट का डाउट है, क्या टाइपिंग हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में करना है? जी बिल्कुल नहीं। यदि आप हिंदी में टाइपिंग करेंगे तो इंग्लिश में नहीं करना होगा। यदि आप इंग्लिश में टाइपिंग करेंगे तो आपको हिंदी में नहीं करना होगा। अब सबसे पहले जान लेते हैं कि आपका टाइपिंग कब हो रहा है। फिजिकल के जस्ट बाद या नेक्स्ट डे। रनिंग पास कर लेने के बाद पीएसटी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी कि हाइट, वेट, चेस्ट डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने के बाद आपकी टाइपिंग हो रही है। टाइपिंग क्वालिफाई कैसे कर सकते हैं? यदि आपकी स्पीड घर पे 45 प्लस है और आपका 97 से एबव एक्यूरेसी है तो आप इजिली टाइपिंग क्वालिफाई कर लेंगे। क्या बैक स्पेस अलाउ है? जी हाँ, बैक स्पेस अलाउ है, बट यदि आप कोई वर्ड टाइप कर दिए हैं और स्पेस बार प्रेस कर दिए हैं तो आप बैक स्पेस का यूज नहीं कर सकते हैं, तब आपका बैक स्पेस काम नहीं करेगा। बैक स्पेस का यूज तब तक आप कर सकते हैं जब तक कि आप स्पेस बार प्रेस नहीं किए होंगे। अब मैं आप सभी को बता दूं टाइपिंग कैसे हो रहा है। आपका टाइपिंग ऑनलाइन मोड में हो रहा है और आपका वन लाइनर टाइपिंग टेस्ट हो रहा है और टाइपिंग में कोई भी पैराग्राफ नहीं मिल रहा है। डेट इज एक लाइन टाइप करने के बाद इंटर प्रेस करना है। टाइपिंग के जो बैच बनाए जा रहे हैं वो 2020 का ग्रुप बनाए जा रहे हैं। टाइपिंग टेस्ट में ज़्यादा कैंडिडेट पास नहीं हो रहे हैं, जिसका मेन रीजन एक्यूरेसी, जिसकी वजह से ही फेल हो रहे हैं। तो आप सभी को 350 वर्ड एक्यूरेसी के साथ साथ टाइप करने हैं। सो आप सभी को स्पीड एवं एक्यूरेसी दोनों पर ध्यान देना होगा। जो कैंडिडेट टाइपिंग में फेल हो रहे हैं उनको रिजेक्शन स्लिप दिया जा रहा है और जो पास हो रहे हैं उनको रिटन के लिए एडमिट कार्ड दिया जा रहा है। उसमें आपको टाइपिंग का कोई सर्टिफिकेट नहीं मिल रहा है और रिटन का जो एग्जाम डेट दिया जा रहा है वो 15 अक्टूबर को। सो आप सभी को रनिंग एवं टाइपिंग के साथ साथ रिटन का भी तैयारी होना चाहिए, बिकॉज रिटन पे ही मेरिट लिस्ट बनेगा। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा और थोड़ा सपोर्ट कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके। एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि असम राइफल्स या कोई भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो भी वैकेंसी आती है उसका अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में। थैंक यू सो मच। लाइक द सेशन, सब्सक्राइब द चैनल, टेक केयर, बेस्ट ऑफ लक।